खांसी इसका अभी ठीक नहीं हुआ, इसी के लापरवाह कारण। दवा पी रही है लेकिन बोलते हैं लौंग दबा कर रखो सुसुरी नहीं उठेगा था। क्या कर रही है? रेडी है? हम जोड़ देंगे बेटा, पहले घूम के आते हैं। घूमने के लिए परी रेडी है और हम भी रेडी है, तो घूम के आते हैं और उसके बाद फिर मिलते हैं। वेलकम बैक टू माय चैनल सोनू डॉली ब्लॉग्स। आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करते होंगे स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, खुश होंगे। तो अभी मॉर्निंग का टाइम हो रहा है और मैं नाश्ता बना गई हूँ। बड़ी सो रही है, हस्बैंड की दिन आ गए तो चाय वगैरह दे दी है। तो भाई बने रही हूँ सब ब्लॉग में। तो भाई जब आ गए हैं बनाने के लिए आलू और गोभी का भुजिया। गोभी फ्राई कर लेते उसके बाद आलू डालेंगे। और आज मौसम साफ है लेकिन ठंडी हवा बहुत चल रही है, इसके कारण ठंड लग रहा है। गाइस तो अभी नाश्ता पानी हो गया मेरा और अब हम जा रहे हैं क्लिनिक। तो डॉली नाश्ता बना रही है, मम्मी पापा सबका, और मेरा नाश्ता बन गया तो हम खा लिए और खा पी के अब जा रहे क्लिनिक। तो आएंगे अब लंच में दोपहर में, तो फिर मिलते हैं आपसे। हाँ क्योंकि आज सैटरडे है तो दोपहर में आएंगे तो फिर मिलते हैं आपसे। गाइस तो हस्बैंड जी के जाने के बाद मैं रेडी हो गई थी रील शूट करने के लिए, तो कर ली। उसके बाद काफ़ी ठंड है तो ये शॉल भी रख ली हूँ। और आज सैटरडे है तो मैंने बनाया वेज खिचड़ी, जिसमें सारा वेजिटेबल डाल के, और इतना ही टेस्टी बना। तो मेरा तो पेट भर गया लेकिन मन नहीं भरा और खाने का मन करा। बट हस्बैंड जी भी खाना खा लिए, उनको भी बहुत अच्छा लगा। हम बनाए थे खिचड़ी और चटनी, मम्मी बैगन और टमाटर का भरता बना दी थी तो खा लिए। अब हस्बैंड जी बाहर कुछ कर रहे हैं तो ये मिलवाते हैं उनसे। तो मेरा खाना पीना हो गया, हम जा रहे हैं क्लिनिक, अब आएंगे शाम में। तो बड़ी दादा के साथ खाना खाइए और हम अपना यहाँ आ रहे हैं गाड़ी का चाबी भी लेने, हेलमेट लेना। और खिचड़ी कैसा लगा? खिचड़ी अच्छा था, वेज खिचड़ी। हम लोग सैटरडे खाते हैं लेकिन बहुत अच्छा था। ठंडा के दिन में ज़्यादा मजा आता है खाने में। सारा सब्जी उसमें। मेरा तो पेट भर के लेकिन मन नहीं भरा। तो बने रहे ब्लॉग में, फिर वीडियो कंटिन्यू करेंगे। खाने में आज बना था वेज खिचड़ी, तो ये पड़ी जा रही है खाने, है ना बेटा? चलो जाओ बैठ के खा लो। और आज हम बनाने जा रहे हैं एक पनीर करी फिर से। मैं पनीर करी क्यों बनाती हूँ? पापा को पसंद है, तुमको भी पसंद है ना? तुम तो उस दिन खाई थी, झूठ मत बोलो। तुम तो खाई थी। कितना? कब? चलो ये देखो। तो खिचड़ी हमको दे दो और हमको च्यवनप्राश। पहले खिचड़ी खा लो तब फिर च्यवनप्राश। अच्छा ठीक है, दे देते च्यवनप्राश। देखो च्यवनप्राश फिर, और ठंड ज़्यादा हो गया है और एकदम बर्फीली हवा चल रही है तो पापा फिर से आग जला रहे हैं, ठंडी हो रहा है तो चलो दे रहे। चलो तो अभी हम आ गए हैं ड्यूटी से। इनका फेवरेट खाना बन के रेडी हो चुका है। परी को देखिए, मेरे साथ बेल में खेल रही है। परी पापा का मिठाई बहुत छटपटाई थे छोड़ी। हैं? ओ हम तो पता ही नहीं था कि मेरी बेटा सोया छुपा हुआ। आजा फिर से। चलिए उठे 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 उठे। अच्छा मिठाई खा लो। मैं मिठाई नहीं खाया मिठाई हम। परी खा लिए इसलिए। अरे तो आओ ना जी। बड़ी पागल। क्या हुआ बता हमको। अरे लड़की हमको बताओ क्या आज हुआ? पापा परी को रुला दिए। काला। क्या हुआ बताइए ना हमको। 1 2 3 स्टार्ट। क्या करना है? दिखाओ परी को। परी बुक जैसे करना है वो खुद करेगी। हटाओ ब्लैंकेट। अरे कौन बोल रहा है? बोल रहा जी। अरे डोगिया कहाँ बोल रहा? मिलिया गई का अपन? मिलिया गई? हाँ। अरे अरे मिलिया गया अपन। ये तो डोगिया बोल रहा है। अरे यह मिलिया। अरे ये क्या बात कर रही थी? अपनी ये देखो, उठो उठो उठो, बताओ सबको, अपने फ्रेंड लोग को बताओ कि क्यों मिठाई खाया जा रहा है अभी। मिठाई क्यों डैडी को मिल रहा है मिठाई खाने के लिए? बताओ तो। क्योंकि पापा बन गए हैं नाना जी। ओ ठीक है दीदी का खुशी के खुशी में मिठाई मिल रहा है। बोलो पढ़ी तो देखो। इधर बताओ। तो गाइस हमारे घर पे आई है क्यूट सी प्यारी सी एक नन्ही परी, फिर से आ गई। इसी के खुशी में परी मिठाई खाई है और क्योंकि परी बन गई है मौसी और हाँ, परी तो के मौसी पापा बन बन गई गए नाना। तो?
कोई क्या पकड़ दीदी। परी दीदी। नहीं तुम परी मौसी। ओ बहन। माई है वो बहन परी परी के बेटी हो। परी देखो ऐसे उड़ती है, ऐसे परी उड़ती है। कैसे उड़ती है परी? ऐसे उड़ती है। एक और छोटी परी आ गई हमारे घर पे, है ना? इसी खुशी में है ये मिठाई। चलो लो कर लीजिए, खा लीजिए जी। अब मिठाई खा ले हम। चलो तब कैसा लगा? रुको ना, गिर जाएगा। ए परी क्यूट बाबू कैसा लगा? बाबू को देखिए, पूछे तो। परी बच्चा को देखियो तुम, कैसा बच्चा? अरे गिर जाएगा बेड पे बेटा। सब देखो गिरा दिया ग्रेवी तुम यहाँ। तकिया के सब पर गिरल को है। वाह, परी करवा दी अपने पापा का मुंह मीठा। थैंक यू, थैंक यू। काला जामुन तो मेरा फेवरेट नहीं है, लेकिन डॉली का फेवरेट है। ये तुम लोग, ये मेरा फेवरेट है। ओ, जो पापा का फेवरेट है वो मेरा बेटा का फेवरेट है। जो मम्मी का फेवरेट है वो भी बेटा का। पापा अब क्या खाते जामुन में? काला जामुन। पापा बूढ़ा हो गया सब। गाइस तो कल खाना वगैरह खाने के बाद हम लोग सो गए थे, तो आ गए नेक्स्ट मॉर्निंग में। तो आप सभी को गुड मॉर्निंग। और अभी हम बना रहे नाश्ता, ये देखिए पीछे। और ये कल एक पनीर जो बनाया था वो रख बच गया था, हस्बैंड जी के लिए गर्म कर दिए हैं, वो खा लेंगे। और हम लोग अपने लिए बनाने जा रहे पोहा। कई दिन से मन था, तो हस्बैंड जी को नहीं पसंद था, तो हम सोचे कि आज हस्बैंड जी खा लेंगे एक पनीर करी और पराठा। तो हम लोग अपने लिए पोहा बना लेते कि उनको इस दिन बिल्कुल नहीं पसंद है। इधर गोभी, प्याज, करी पत्ता ये सब फ्राई हो रहा है। अभी चूरा धुल के रखे हैं और उसके ऊपर मटर ऐड कर देते हैं। गुड मॉर्निंग। खांसी इसका अभी ठीक नहीं हुआ, इसी के लापरवाह कारण। दवा पी रही है, लेकिन बोलते हैं लौंग दबा कर सुसुरी नहीं उठेगा। था क्या कर रही है? क्या? ओ, लेट से उठी हो क्या आज? लेट से क्या, 6:30 हाँ, तो आज तो मौसम कुछ ठीक है, मिला जुला कर। लेकिन कुहासा नहीं है, लेकिन हवा है ठंडी। डॉली जल्दी से मेरा नाश्ता बना रही है, और हमें भी थोड़ा सा कंप्यूटर पर कुछ काम है तो कर लेते हैं। उसके बाद फिर नाश्ता के बाद मिलते हैं। हे गाइस, तो अभी हम नहा धोवा कर रेडी हो चुके हैं, पूजा पाठ कर लिया, नाश्ता पानी सब हो गया। और अब थोड़ा आज मेरा छुट्टी है, तो परी को घूमने का मन है, तो परी जा रही है मेरे साथ घूमने, है ना बेटा? हाँ, तो परी जा रही है घूमने, इसको थोड़ा सा घुमा के लेके हाँ, तो परी को ले जाना, परी को घुमा के लेके आते हैं, उसके बाद मिलते हैं। परी रेडी है, हम जोड़ देंगे बेटा। पहले घूम के आते हैं, घूमने के लिए परी रेडी है और हम भी रेडी है, तो घूम के आते हैं, और उसके बाद फिर